तो आप भी बच्चों के लिए यूज़ करते हो अगर ये वाला न्यूबलाइज़र, तो आपका काम अभी और आसान हो गया। ये वाला मशीन जो तो बच्चे ज़्यादातर यूज़ नहीं कर सकते, ज़्यादा से ज़्यादा 2 से 3 मिनट ही आप उसको यूज़ कर पाते हो। लेकिन अभी ये ईज़ी कैरिंग न्यूबलाइज़र आ गया है बहुत ही चीप प्राइस में। बच्चे खुद से ही ऐसे इसको यूज़ कर सकते हो, खांसी हो या ज़ुकाम ईज़िली कैरी कर सकते हो कहीं पर। ये सेक्शन है ईज़िली बैटरीज़ डालने के लिए। सबसे पहली बात तो बैटरीज़ का चार्ज नहीं लगेगा, ये आपको फ्री मिलेगी हमारे पास। यहाँ से आपको लिक्विड डालना है इसके अंदर। वाला मास्क बच्चों के लिए यहाँ से सब फिक्स करना है, क्योंकि बड़ों का भी मास्क मिलेगा। आपको बैटरीज नहीं है आपके पास, ये ख़राब हो जाती है, तो आप कॉर्ड लगा के अडाप्टर से भी वायर लगा के यूज़ कर सकते हो। प्राइस की बात करो तो ये अपने गिफ्ट कलेक्शन के फॉलोअर्स को मिलने वाला है सिर्फ और सिर्फ 250 में। तो फटाफट विजिट कीजिए और लेके जाइए।